Yes, good afternoon to everyone. Good afternoon, sir. Yes, welcome to the IP class. And before I go to the attendance process, please make your camera in the active state. As students from grade 11A, Ravneet. Yes, Harsimrat. Yes, so that's okay. From grade 11B, Samanpreet, Parul, Harsahib. That's all. From grade 11C, Harshdeep, Simrandeep, then we have Lavtej, Krishna. Next is Samardeep, Lovepreet, Mr. Chetan. Anyone else? So Harminder Singh is there in grade 11B. Okay, but. So let's start with the topic. So who will revise a bit about whatever we have covered in the topic list? Yesterday we have focused on that is what is a list is. Then we have focused on the indexing part, positive indexing and negative indexing. Clear to access the different elements of the list. Then is how to initialize the list. And how to create a blank list. And after this, we have discussed how to access the different elements of the list with the positive indexing and negative indexing also. Yes, who will explain me what is the traversing through a list? What do you mean by this term traversing through the list? Yes. I am showing you the topic that is this is iterating or traversing through a list. So kaun explain karega isko? So we have a huge number of students present in the class. So no one is interested to answer. Yes, Krishna. Printing all elements of a list. So let's ask someone else. Yes, Samardeep. Yes, Samardeep is ready to answer it. Sir, traversing through list means uske saath, we can perform different actions like slicing and all. No, slicing is a separate commands deni hai uske saath, just loop. Traversing is a different topic and slicing is a different topic. Don't mix the two topics. So someone else. So creating something. No. क्रिएटिंग क्या क्रिएट करना है उसको थोड़ा एक्सप्लेन करो. यस सिमरनदीप. सर आई थिंक कि जब हमें किसी
लूप के सारे किसी लिस्ट के सारे एलिमेंट्स को प्रिंट करवाना हो उसकी लेंथ कितनी है यस एक्सेसिंग ऑल द एलिमेंट्स सो द मीनिंग ऑफ ट्रैवर्सिंग इज प्रिंट करवा लो एंड इट्स नॉट द केस दैट यू हैव टू डू और यू हैव टू गो विद द प्रिंटिंग ओनली कैन डू सम अदर एस्पेक्ट्स आल्सो सो लिस्टिंग लिस्ट elements can be accessed using the looping statement so traversing means accessing all the elements of the list one by one clear starting from the first element till the last when we access all the elements so that is what we meant by the term traversing then we have the slicing of a list when we have to make parts of a list so then we use the concept of slicing then we focused on how to update the different elements of a list so first we have to access a particular element and then we can update that particular element and that makes the list a mutable data structure to ye data type kis type ki data type ban jayegi mutable that means we can change the elements of the list if we want then we discussed about the how to add the elements to a list then is we focused on after this how to add to list that is basically concatenation operation we have then is how to delete the element from a list then we applied these basic operations on the list concatenation repetition membership and loop then we yesterday we worked upon the different functions that we can apply and please practice all these functions that we have on the list so the next we have a in the pipeline we have a program that is program on list so the very first program here explained is to find the largest number in a list so before we go into this program in real life how we search with the largest element ko hum kaise search karte hain how we came to know that this element is the largest yes samardeep sir usko descending ya ascending order mein karke hum we can compare ha so here, this is also one of the mechanism sort karke that if we sort the elements and then we say that based on that if we have in the ascending order so we say the last element if we have in the descending order of the list so we can say the first element is the biggest one other than this we have any other mechanism to say that this element is the largest one this is one of the mechanism we have huge number of mechanism to find the biggest element haan ji ravneet so us ek number ko sabhi ke sath bari bari compare karke ye bhi hai ek mechanism theek hai पहले फर्स्ट नंबर को बाकियों के साथ कंपेयर कर लिया फिर दूसरे को फिर तीसरे को सो दैट इज वन मोर मैकेनिज्म वी हैव टू फाइंड आउट द बिगेस्ट एलिमेंट सो लेट्स गो टू द प्रोग्राम सो टू फाइंड द बिगेस्ट नंबर इन अ लिस्ट व्हाट वी हैव डन हियर इन द स्टेप नंबर वन वी हैव दिस इज द स्टेप नंबर वन वी हैव क्रिएटेड अ ब्लैंक लिस्ट देन वी हैव आस्क्ड द यूजर दैट हाउ मेनी नंबर इन द लिस्ट ही वांट्स एंटर द नंबर ऑफ एलिमेंट्स He wants 5 elements in the list, 6 elements, 10 elements, how many elements he wants. Then we have started a loop from 1 to n plus 1 to enter to basically create a list of n elements. Then we ask the user to input a number and then with the help of the append method we have added that number to the list and then finally we sorted the list and we said that the n minus 1 because the index value starts from 0 so the n minus 1 will be the biggest element so in this program we have the fixed number of steps like first we have a blank list then we ask the user that how many elements we required in the list then is with the help of a loop we input the elements and we make use of the append function and when the list get populated so at the end we apply the sort method on that and then we get the largest element
So let's work out on this program. So let's say we start with a list that is blank, and then is n is the number we say that enter the number of elements. Clear? And then we started a loop 1, 2, n, and then what we said, then we will be populating the list. So we will be asking the user to input a number. Enter a number into the list, and then what I will do, you know, what is the list I have? List hai mere paas A. A is the name of the list I have. So A dot, I will apply here the append method that we did yesterday to add a element at the last. Aur kis element ko maine last pe add karna hai? The element that I have inputted in the loop, this one. And finally sort the list and print the largest element is that is the last element of the list. और इससे पहले क्या कर सकते हैं हम लोग, यहां पे हम क्या लिस्ट को प्रिंट भी करवा सकते हैं, प्रिंट प्रिंट दी दी लिस्ट इज दिस इज दी लिस्ट वी हैव. सो लेट्स ट्राई टू रन दिस वन. सो लेट्स से आई वांट टू हैव 6 एलिमेंट्स इन दी लिस्ट. So these are the 6 elements of the list, and you find that the list has been arranged into the ascending order, and then the largest element is the last element, 89. So this is a very easy program. First we have a blank list, then we ask the user to input the number of elements that we want to have in the list. Then we started a loop to just input these number of elements into the list. So here the user enters the first number, and with the help of append method, this A is my name of list. So append method will add this element into the list at the end of the list. So already the list is blank. So first number I entered is 45. Then I entered 2. Then I entered 89, 0, 75, and 12. And with the help of the sort method, I have sorted the list. This is my sorted list, and I printed this also. And last, I found the largest element. So you can see the largest element here is how many elements I have in the list. List mein kitne elements the? Six. Dekho, humne sabse pehle input kiya na 6. So it means we have 6 elements in the list. वैसे भी आप count कर लो, we have 6 elements. तो मैं यहां पे मैंने क्या किया, दिस इज n माइनस वन मीन्स 6 माइनस 1. तो 6 माइनस 1 क्या बन जाएगा मेरे पास, 5. तो 5 किसकी इंडेक्स वैल्यू है, 0 की इंडेक्स वैल्यू है 0, 2 की इंडेक्स वैल्यू है 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4 एंड दिस इज 5. सो यू शुड नो व्हाई आई हैव यूज्ड n माइनस 1 हियर. द लास्ट एलिमेंट ऑफ द लिस्ट विल बी n माइनस 1. Yes,
एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस? किसी को कहीं डाउट है? एनी डाउट यू हैव? सो आई रिक्वेस्ट जसमीत कौर, लवप्रीत कौर, हरसिमरत, हर्षमीत एंड मनजोत सिंह. ठीक है, सो यू कैन गो फॉर द लंच आफ्टर दिस दिस क्लास एंड लेट्स मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम दैट वी हैव. अब ये देख, नीचे देखो क्या किया हुआ है. इन द सेम स्लाइड इन द बॉटम पार्ट यू कैन सी हियर द सेम प्रॉब्लम हैज बीन सॉल्वड यूजिंग द फंक्शन आल्सो. नो, फंक्शंस आर नॉट पार्ट ऑफ अवर सिलेबस, बट इट्स नॉट द केस. वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन आल्सो यूजिंग द फंक्शन आल्सो. तो इस प्रोग्राम में क्या हुआ है, डेफिनेशन इज द कीवर्ड डेफ एंड देन वी हैव नेम ऑफ फंक्शन इज लेट्स से we keep it as max in list and then we pass the list or next kya hai, ek variable le liya, max le liya jisko humne assign kar di first value on the list. then for a in list and we said that if a is bigger than max and then assign max is equal to a and then return. At the end you say return max num. So this is the program we have, print and then max in list and we say that the elements of the list are 1, 2, minus 8 and 0. Clear? किसी ने पढ़ा हुआ है ये the concept of this user defined function? हम function कैसे create करते हैं C, C++ में? कहीं पढ़ा हुआ है function किसी ने? ठीक है, चलो दूसरा method भी हम try करके देखते हैं, that is otherwise these functions are not the part of the syllabus. Yes, Jasmeet. Sir, we have done in Java. Okay, very good. So, now you have done, Samardeep has also done, and Ravneet has also done. Ravneet, koi query hai? No, sir, wahi batana tha ki maine bhi. Yes, very good. So, we have, you know, good bench strength, the persons, those who are good in. This already use the user defined function. So this def is a keyword and we will do this program also max. This is the name of the function max in list. So jalo jitne students ne bola hai na kiya hua hai, so they should get ready for the questions also. So max is a variable and we say the first element of the list is 0, assigned to this one, and for loop, and then we say here comparison if a is greater than the max, max contains the first element. And if this is true, so what we will do, we will say that max element should be A. And then finally we say that return the max variable or ye hai hamara print method aur print mein maine mention kar diya max in list और यहां पे मैंने उसकी लिस्ट की वैल्यू डाल दी. लिस्ट की वैल्यूज हैं 1, 2, वही रखी है जो प्रोग्राम में उधर स्लाइड में पड़ी हुई. ठीक है, सो दिस इज द प्रोग्राम वी हैव, सो लेट्स ट्राई इट आउट.
So you find that the maximum element is 2k. So answer is correct. Our program is working fine. तो पहला क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे आप देखो ये जो प्रोग्राम है दिस प्रोग्राम कंसिस्ट ऑफ 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 लाइंस ऑफ कोड. सो द फर्स्ट क्वेरी गोज दैट यू हैव टू टेल मी कि दिस प्रोग्राम इस प्रोग्राम की वर्किंग कहाँ से शुरू हो रही है. सो आई एम शोइंग यू दिस प्रोग्राम एंड समवन हैव टू टेल मी दैट फ्रॉम विच लाइन ऑफ कोड द फंक्शनिंग ऑफ दिस प्रोग्राम इज स्टार्टिंग. इसकी वर्किंग शुरू कहां से होगी, पहली स्टेटमेंट कौन सी एग्जीक्यूट होगी. सो वो भी हिट एंड ट्रायल मेथड, मैथ में पढ़ा होगा आप लोगों ने हिट एंड ट्रायल, तो हिट एंड ट्रायल का भी यूज किया करो आप. So no one is want to make it try. Yes, Jasmeet, करो try बेटा. कोई भी randomly बोल दो, 1 से 7 तक कोई भी एक number बोल दो. Sir, maybe from for loop. Maybe from for. तो ये तो आपका guess बहुत अच्छा है. So that's fine. So let's move to the answer. Now the first line of code is this one, max in list. ये print statement जो है जो सबसे पहले execute हो रही है. अब print function में क्या है हमारे पास, we have already here one program. तो इसको थोड़ी ना print screen लेके, so let's move to the paint for so this is the program. Yeah, so this is the program we have and the execution of this one will be starting from this one. This is the first line of code that is executed. So ye kya hai max in list, this is a user defined function. ये यूजर डिफाइंड फंक्शन है, दिस इज द नेम ऑफ द फंक्शन एंड दिस वन इज द पैरामीटर ऑफ दैट वेरी फंक्शन. सो व्हाट हैपेंस व्हेन द फंक्शन इज कॉल्ड, दिस पैरामीटर इज बेसिकली ट्रांसफर टू दिस इज द कॉलिंग फंक्शन एंड दिस विल बी लिस्ट विल बी असाइन टू दिस लिस्ट. ठीक है, इस लिस्ट को असाइन हो जाएगी दिस लिस्ट, ऑल द वैल्यूज ऑफ दिस लिस्ट विल बी असाइन टू दिस लिस्ट. अब इस लिस्ट का ये किस तरह की लिस्ट बन जाएगी, दिस विल बी ए लिस्ट, ये जो वेरिएबल है यहाँ पे लिस्ट, ठीक है, इसके अंदर वैल्यूज आ जाएंगी, एक आ जाएगी 1, दूसरी आ जाएगी 2, तीसरी आ जाएगी -8, फोर्थ वैल्यू आ जाएगी इसमें 0. फाइन, देन द कंट्रोल विल कम टू दिस स्टेटमेंट आफ्टर दिस वन, यहां पर आ जाएगी. तो यहां पे क्या हो जाएगा, एक मेरा वेरिएबल है एक मैक्स, उसमें मैंने वैल्यू साइन कर दी लिस्ट 0. अब ये लिस्ट 0 में कौन सी वैल्यू होगी, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑन लिस्ट 0. यस, तो लिस्ट 0 में ये पहली वैल्यू, लिस्ट 0 कंटेन्स दिस वैल्यू 1, तो मैक्स वेरिएबल में वैल्यू आ गई 1. Then the control goes to this for loop. So for a in list. तो list में क्या है मेरे पास, ये एक sequence पड़ा हुआ है 1, 2, then -8 and 0. तो मेरी ये जो loop है i, उसको ये sequence assign हो जाएगा. Means पहले ये value, फिर ये, ऐसे ये loop चलेगा. फिर इसके बाद control आ जाएगा ये if statement. तो if में क्या है, if I have said that ए, अब ए में कौन सी वैल्यू है,
ए में कौन सी वैल्यू है भाई, जल्दी बताओ, इतना टाइम नहीं है। ओ बेटा देखो, ये आई नहीं है, ये ए है। ए में वन है वैल्यू, सो वन इज ग्रेटर देन मैक्स। अब मैक्स के अंदर कौन सी वैल्यू पड़ी है, मैक्स में भी वन है, सो वन इज ग्रेटर देन वन, नो, सो आगे कुछ नहीं चलेगा, कंट्रोल विल गो बैक टू दी लूप। अब नेक्स्ट वैल्यू कौन सी है ए के अंदर, अब ए के अंदर नेक्स्ट वैल्यू आ जाएगी टू, क्लियर। नाउ यहां पे आ जाएगा कंपैरिजन, यहां पे आ जाएगा टू इज ग्रेटर देन वन, यस टू इज डेफिनेटली ग्रेटर देन वन ही होता है, सो कंट्रोल विल गो टू दिस इनर स्टेटमेंट। तो यहां पे मैक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, द वेरिएबल मैक्स विल बी हैविंग ए वैल्यू टू, कंट्रोल विल गो बैक टू द टॉप ऑफ द लूप दैट इज दिस फॉर वन। अब नेक्स्ट ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस एट, सो माइनस एट विल बी कंपेयर्ड विद नाउ टू, सो दिस इज फॉल्स। नेक्स्ट टाइम ए की वैल्यू बढ़ के कितनी हो जाएगी, ए की वैल्यू बढ़ के जीरो हो जाएगी, सो दिस इज जीरो, जीरो ग्रेटर देन टू, दिस इज ट्रू और फॉल्स, दिस इज फॉल्स। सो मैक्स की वैल्यू ऐसी रहेगी, और यहां पे क्या मैंने मेंशन कर दिया, रिटर्न मैक्स, तो रिटर्न मैक्स क्या करेगा, मैक्स के अंदर कितनी वैल्यू है, टू वैल्यू है मैक्स के अंदर, तो ये जो भी मैक्स के अंदर वैल्यू है ये रिटर्न कर देगा बैक टू दिस फंक्शन, इस फंक्शन को रिटर्न कर देगा वैल्यू टू, एंड दिस टू विल गेट प्रिंटेड हियर, सो यू कैन सी हियर टू इज एज ए कमिंग आंसर हियर। सो दिस इज हाउ वी वर्क विद द यूजर डिफाइंड फंक्शन। इसके अंदर ये जो डेफ है, व्हाट इज दिस डेफ, इज डेफ इज ए कीवर्ड दैट इज यूज्ड टू गिव द डेफिनेशन टू ए फंक्शन, जहां पे हम फंक्शन का नाम बताते हैं, फंक्शन के पैरामीटर बताते हैं, एंड दिस इज द बॉडी ऑफ द फंक्शन। फंक्शन कंटेन्स नेम ऑफ ए फंक्शन, पैरामीटर लिस्ट, एंड देन यू हैव ए बॉडी ऑफ द फंक्शन। और रिटर्न स्टेटमेंट क्या करती है, दैट इट रिटर्न्स द वैल्यू बैक टू द, इस फंक्शन को हम बोलते हैं कॉलिंग फंक्शन, और इस फंक्शन को हम बोलते हैं कॉल्ड फंक्शन, क्लियर। सो दिस इज हाउ वी वर्क विद द यूजर डिफाइंड फंक्शन, विच इज बेसिकली नॉट पार्ट ऑफ अवर सिलेबस, बट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू दैट इफ इट इज देयर ऑन योर स्लाइड, नॉट ए डिफिकल्ट कंसेप्ट, इट्स वेरी इजी कंसेप्ट, एंड यू शुड बी हैविंग ए नॉलेज that how we work with the user defined functions, clear? koi aapka question hai regarding this one, so it's not the case if it is not in the syllabus, but you can ask any question, agar aapko kisi step mein clarity nahi hai you still can ask। सर ये जो ए की वैल्यू है खुद ब खुद आगे बढ़ती जाएगी, हमें कुछ ऐसे इंक्रीमेंट कराने के लिए लगाना नहीं पड़ेगा? नहीं, सीक्वेंस के केस में हमें नहीं करना पड़ता। जब हम सीक्वेंस क्रिएट करते हैं ना, ये देखो ये लिस्ट जो हम यहाँ पे तो है नहीं, ये बेसिकली ये जो लिस्ट है लाइक दिस वन, तो ये लिस्ट जो है ये सीक्वेंस का काम होते हैं, ठीक है? तो ये बिल्ट इन फार के स्ट्रक्चर में ये फिट किया हुआ है कि जो भी सीक्वेंस क्रिएट होगा सबसे पहले वो स्टार्ट होगा, जो कंट्रोल वेरिएबल वो पहली वैल्यू से स्टार्ट होगा, फिर जो भी सीक्वेंस की सेकंड वैल्यू होगी वो असाइन हो जाएगी कंट्रोल वेरिएबल को, फिर नेक्स्ट। तो ये फॉर लूप हमारे लिए काम कर रही है, हमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि कैसे हमने इंक्रीमेंट करना है। अब वी डू दिस स्टेप इन बेसिकली इन C++, जहां पे हम इंक्रीमेंट करते हैं, या हम व्हाइल लूप में इंक्रीमेंट करते हैं, बट फॉर लूप में दिस प्रोसेस इज डन बाय द फॉर लूप फॉर अवर सेल्फ, हमें इंक्रीमेंट करने की जरूरत नहीं है। ओके सर, थैंक यू। ओके बेटा, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखो एक और इसकी एक्सप्लेनेशन दी हुई है, यू कैन सी हियर वी हैव टू लिस्ट, ये लिस्ट वन है और ये लिस्ट टू है, तो आप सीधा मैक्स फंक्शन भी यूज कर सकते हो लिस्ट के ऊपर। आप मैक्स फंक्शन यूज करो, वो मैक्सिमम वैल्यू दे दे, जैसे अभी हमने प्रोग्राम किया, जैसे क्या था कि हमारे पास एक हमने लिस्ट इनपुट की थी,
यस सो वी हैव क्रिएटेड ए लिस्ट. अब लिस्ट के ऊपर मैं क्या कर सकता हूं, मेरे पास जो लिस्ट आई है ठीक है, आई विल जस्ट यूज ए सिंपली मैक्स फंक्शन. क्लियर. सो आई विल जस्ट रन दिस कोड एंड लेट्स से आई नीड 8 एलिमेंट्स. So you see here, with the help of max function, you can also find out the maximum element in the list. Clear? So for doing one program, we have multiple methods. ये देखो ये जो program है, ये program को उसने largest number ऐसे भी calculate कर लिया, फिर largest number को उसने function से भी कर लिया, फिर largest function को उसने ये third method से max से भी calculate कर लिया. So we have, और इसके अलावा भी मैंने आपको बताया, जैसे अभी किसी ने बताया था कि हम कंपैरिजन करके, तो वो कंपैरिजन करके भी हम लार्जेस्ट एलिमेंट फाइंड आउट कर सकते हैं. सो फॉर फाइंडिंग द लार्जेस्ट एलिमेंट वी डोंट हैव ए सिंगल मैकेनिज्म, वी हैव ए नंबर ऑफ मेथड्स टू फाइंड दिस आउट. यस समरदीप सर, कोड शो करना, मैं फिर क्वेश्चन पूछती हूँ उससे. हाँ जी, सर ऊपर वाला सर, इसमें अगर जैसे जीरो वाली इंडेक्स वैल्यू पर अगर माइनस एट होता तो वन और टू दोनों ही उससे ग्रेटर आते, क्या, तो क्या, फिर क्या मैक्स वैल्यू? सर जैसे ए इज ग्रेटर देन मैक्स हमने दिया हुआ है ना एक स्टेटमेंट में, तो अगर मैक्स की वैल्यू आनी थी जीरो इंडेक्स वाली वैल्यू, अगर जीरो इंडेक्स वाली वैल्यू पर माइनस एट होता तो वन और टू दोनों ही मैक्स, दोनों ही बड़े होने थे मैक्स से माइनस एट से. आप ये लिस्ट को चेंज करना चाहते हो? यस सर. जैसे मैंने पहले एलिमेंट को माइनस एट रख दिया. यस सर. ठीक है, तो माइनस एट की जगह मैं वन रख देता हूँ, ऐसे कर दूं? यस सर. सो यू जस्ट रन दिस. लॉजिक हमारा ठीक है, प्रोग्राम बड़ी वैल्यू तो टू ही आएगी इसमें. आप वट एवर दी एलिमेंट्स आप प्लस माइनस करते जाओ. आप यहाँ पे वन की जगह इलेवन रख लो तो यू सी हियर मैक्सिमम एलिमेंट इलेवन आ जाएगा. So you may change the values. The logic should be correct. आपके पास maximum value ही आएगी अगर आपके पास the logic is correct. Sir, उसने हमने max को तो zero index वाली value दी थी ना, तो वो तो minus eight के साथ ही compare कर रहा है. तो two और eleven तो दोनों ही बड़े हैं. उन्हें आपस में कैसे compare किया? तो बेटा वो क्या रहा है इस program में, क्या हो रहा है? You go back to this here. वहां से हम एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे एंड दिस इज द वे दैट. ठीक है, तो सबसे पहले तो ये लिस्ट जो है वो इस लिस्ट में आ जाएगी. और लिस्ट में लिस्ट कैसी बन जाएगी? लिस्ट इज इक्वल टू बन जाएगी, लिस्ट विल बी इक्वल टू जो भी एलिमेंट्स है हमारे पास. नाउ वी हैव वन टू माइनस एट. चेंज कर दें ये एलिमेंट्स को या ऐसे रहने दें? सर चेंज करके बताना. हाँ चलो जी, चेंज कर देते हैं बिकॉज वी हैव एनकाउंटर्ड ए कंफ्यूजन. तो पहले एलिमेंट को माइनस एट कर देते हैं, फिर टू ले जाते हैं, फिर वन रख लेते हैं, फिर जीरो कर देते हैं, ऐसे. ठीक है, सो दिस इज द लिस्ट नाउ वी हैव. अब हर एक वेरिएबल को आप समझते जाओ साथ साथ. लिस्ट जीरो में क्या है? लिस्ट जीरो में पहला एलिमेंट आ जाएगा तो मैक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी सेट? जो वेरिएबल मेरा मैक्स है उसकी वैल्यू सेट हो जाएगी शुरू में. इनिशियली इट विल बी हैविंग ए वैल्यू माइनस एट. तो फिर से ये लूप स्टार्ट हो जाएगी. अब लूप के अंदर जो मेरा सीक्वेंस है उसकी ये पहली वैल्यू है, ये दूसरी वैल्यू है, ये तीसरी है, ये लास्ट. तो ए पहले, तो ए और मैक्स दोनों में यही वैल्यू होगी माइनस एट, तो ये तो लूप चलेगी नहीं. फिर नेक्स्ट टाइम क्या होगा? नेक्स्ट टाइम ए की वैल्यू, अब ए में वैल्यू ये आ जाएगी टू, मैक्स में अभी माइनस एट ही है. तो इस कंडीशन का मीनिंग होगा टू इज ग्रेटर देन माइनस एट. तो ये ट्रू हो गया, टू इज ग्रेटर देन माइनस एट ही होता है. तो कंट्रोल कहां पे आ जाएगा? इन साइड द इफ आ जाएगा. तो अब मेरे मैक्स वेरिएबल की वैल्यू माइनस एट से चेंज हो गए, इसकी वैल्यू टू हो जाएगी. फिर कंट्रोल टॉप ऑफ द, यहां चला जाएगा टॉप ऑफ द लूप में. तो अब ए की वैल्यू कितनी सेट हो जाएगी? ए की वैल्यू वन सेट हो जाएगी, थर्ड वैल्यू जो भी, वो सीक्वेंस में एक एक बढ़ती जाएगी.
सो अब वन जो है वो कंपेयर होगा, अब मैक्सिमम वैल्यू माइनस एट नहीं है, मैक्सिमम वैल्यू टू है, वन इज ग्रेटर देन टू, तो ये तो मैक्स चलेगी नहीं बिकॉज इफ हैज बिकम फॉल्स, कंट्रोल फिर से टॉप में जाएगा, ए की वैल्यू जीरो हो जाएगी, सो नाउ इट विल चेक जीरो इज ग्रेटर देन टू, ये भी फॉल्स हो जाएगा, कंट्रोल इफ से बाहर आ जाएगा, इट विल गो टू द टॉप, और टॉप में जाके देखेगा कि ये सीक्वेंस भी टर्मिनेट हो गया है, इट विल गो टू द आउट ऑफ दिस लूप, लूप के बाहर कौन सी नेक्स्ट स्टेटमेंट है, ये रिटर्न स्टेटमेंट, अब मैक्स में कौन सी वैल्यू आ गई है, मैक्स में वैल्यू है टू, तो ये टू वैल्यू को रिटर्न करके जो कॉलिंग फंक्शन है उसको असाइन कर देगा ये टू वैल्यू, और टू वैल्यू यहाँ पे हमारी क्या हो जाएगी, प्रिंट हो जाएगी। सो अगर आपने प्रोग्रामिंग की, प्रोग्राम की वर्किंग को आपने अंडरस्टैंड करना है, सो कोड बाय कोड यू हैव टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ ईच एंड एवरी लाइन ऑफ कोड, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप कोई भी एक स्टेप मिस कर गए सो देयर विल बी अ बेसिकली प्रॉब्लम इन दी, ठीक है जी। सो लेट्स मूव टू दी स्लाइड बैक, सो ठीक है, तो इस स्लाइड में हमारे पास तीन प्रोग्राम हो गए, एक तो लार्जेस्ट एलिमेंट जो जैसे हम कर रहे हैं वैसे, दूसरा यूजर डिफाइंड फंक्शन से, और तीसरा मैक्स से, सो दीज थ्री मैकेनिज्म वी हैव डिस्कस्ड टू फाइंड दी लार्जेस्ट एलिमेंट। यस कृष्णा, कोई बात नहीं, कोई बात, आने दो, गलत आने दो, बाद में बेटा, बेटा पता क्या है, मैं आई एम सेइंग यू द सिंपल थिंग इज देयर, कि आप पैरेलल एक स्क्रीन के सामने बैठे हो, सो विद दिस वे या तो मैं आपकी क्वेरी का सॉल्व करूंगा या आपकी क्लास रन करूंगा, सो आई हैव टू मेक ए चॉइस दैट आई हैव टू सॉल्व योर प्रोग्राम और आई हैव टू गो विद, आपको इस प्रोग्राम में कोई डाउट है यू कैन आस्क, और अदरवाइज आपके प्रोग्राम में है तो ये आपको घर में बैठ के थोड़ा सा वर्कआउट करना पड़ेगा, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसरिंग करना इट्स ए चैलेंज फॉर अस, अगर सारे अपना अपना प्रोग्राम खोल के बैठ जाएंगे घर पे, सो दैट विल बी ए नो बेसिकली सॉर्ट ऑफ इट, सर मैंने वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम वही लिखा, फिर कोई बात नहीं बेटा, यही देखो एक्चुअली प्रोग्रामिंग में अगर हमने कुछ सीखना है ना, बेस्ट वे इज एरर, अगर एरर आएगा तो आप सीखोगे, तो अगर आप लाइव एरर डिस्कस करते रहोगे सो दैट्स बेसिकली मेरे लिए डिस्टर्बेंस है थोड़ी सी। हाँ चेतन, कृष्णा कोई मतलब बताना था कि जो रिटर्न मैक्स है ना उसकी इंडेंटेशन इफ के साथ पहले रख, मैंने जब आगे रखी थी मेरी भी गलत आ रही थी, इफ के साथ पहले रखी फिर आंसर सही है। हाँ तो कोई नहीं, जब जब ये थोड़ा चेंजेस करेगा अपने प्रोग्राम में तभी सीखेगा ना, अगर इसको रेडीमेड सॉल्यूशन मिल गया तो फिर ये क्या सीखेगा, ठीक है जी। सो लेट्स मूव टू दी जो हमने कल डिस्कस किया था, कल हमारे पास क्या था, एक हमारे पास ये प्रोग्राम्स की लिस्ट थी, yesterday we have solved this to calculate the perimeter and area of different shapes, the next program in the pipeline we have to calculate the simple interest and compound interest, we have already focused a lot on the simple interest so I will not discuss the simple interest, I will straightforward move to the compound interest, or compound interest ke liye already I have made the program, so you see here this is the program, isme kya hai, first variable hai principal, we need to input, then we require rate, then we require time, compound interest ka formula hai principal into 1 plus r by 100 raised to power t, ye raised to power calculate karne ke liye I have used the power method, ye pehla parameter hai aur uski power kya ban jayega, time uski power ban jayega, so isse hum kya calculate karte hain, we calculate the compound interest, basically ye compound interest nahi hota, basically 1000 रुपी 1000 लेट से हमने ले लिया प्रिंसिपल, रेट ले लिया हमने 8%, टाइम ले लिया हमने 2 years, तो ये जो हमारे पास आता है इसको हम बोलते हैं दिस इज नॉट द कंपाउंड इंटरेस्ट, इसको हम टेक्निकली अमाउंट बोलते हैं, अमाउंट, कोई आप में से मेरे को बताएगा अमाउंट और कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या डिफरेंस होता है, और ये सारे पैरामीटर मेरे को कोई समझा दे, प्रिंसिपल क्या चीज है, रेट क्या चीज है और टाइम क्या चीज है, तो आई विल बी वेरी हैप्पी दैट अगर कोई ये सारे पैरामीटर के ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन कर दे। यस रवनीत, सर प्रिंसिपल वो बेसिक अमाउंट है जो स्टार्टिंग में किसी ने अगर लोन लिया तो उसमें जो ली है वो प्रिंसिपल है, सर रेट है कि उसको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है, टाइम उसने कितना टाइम के लिए लिए है,
और सर अमाउंट वो टोटल वैल्यू है जो उसको एंड पे पे करनी होगी टाइम खत्म होने के बाद, और सर कंपाउंड इंटरेस्ट इज अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। यस, सो लेट्स से वी मेक ए अल्टरेशन इन आवर फार्मूला, कंपाउंड इंटरेस्ट इज इक्वल टू अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ठीक है। क्योंकि क्या चक्कर है, जब हम कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड आउट कर रहे हैं तो ये जो हमारे पास अमाउंट निकल के आ रहा है इसके अंदर ये प्रिंसिपल अमाउंट भी है, तो प्रिंसिपल को माइनस करके ही हम एग्जैक्ट इंटरेस्ट को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सिंपल इंटरेस्ट तो आप सारे कैलकुलेट कर ही लोगे, आई थिंक वी नीड नॉट टू डिस्कस सिंपल इंटरेस्ट। और लास्ट मेरी साइड से क्वेश्चन है कि कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट में डिफरेंस क्या होता है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ए सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट। हाँ जी चेतन बताएगा। तो जो सिंपल इंटरेस्ट है उसमें सिर्फ अमाउंट की आपको इंटरेस्ट लगता है, पर जो कंपाउंड इंटरेस्ट है जब पहला आपको अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा उसको ऐड करके जो उन दोनों पे इंटरेस्ट लगता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है। And someone else, कोई और इसको एक्सप्लेन करना चाहता है, someone else? So very well explained by Chetan. तो सिंपल इंटरेस्ट में क्या है कि जो हमारे पास जो एक साल के बाद जो इंटरेस्ट आता है वो हमारा बेसिकली कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में वो फिर से हमारे प्रिंसिपल का पार्ट बन जाता है, एंड नेक्स्ट ईयर वो प्रिंसिपल के ऊपर जो न्यू प्रिंसिपल आ गया उसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। क्लियर, सो दैट इज दी। और सिंपल इंटरेस्ट में क्या होगा, अगर लेट से हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट है पांच साल के लिए, तो जो भी अमाउंट हमने जमा करवाया हुआ है साल साल बाद हमें इंटरेस्ट उसमें से निकाली जाते हैं, ठीक है, और इंटरेस्ट सेपरेट हो गया, प्रिंसिपल अमाउंट हमारा वही रहता है। सो दैट्स वाई फॉर फाइव ईयर्स अगर हम सिंपल इंटरेस्ट पे बैठे हैं तो हमें वही इंटरेस्ट मिलेगा हर साल, जो पहले साल मिला है वही दूसरे साल, वही तीसरे साल, अगर चार पांच साल के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स है। क्लियर, नाउ any query from your side, और जो कोई लेट आया अपनी अटेंडेंस बता दो भाई, कोई लेट आया। हर्षमीत सिंह, हर्षमीत आपका सेक्शन कौन सा है? 11C। ओके जी, हर्षमीत इज डन, मनजोत सिंह इज डन, यस, जसमीत आपका कौन सा सेक्शन है? यस सर 11C। ओके, एंड वी हैव मिस्टर अभय सिंह आल्सो, यस। कोई किसी की क्वेरी है बेटा तो यू कैन आस्क, और अदरवाइज आई विल वाइंड अप द क्लास। सो ठीक है, ये देखो जो मैंने आपको बताया दैट इज यूजर डिफाइंड फंक्शन, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन मैंने आपको क्लैरिटी दे दिया दैट इज इट इज नॉट पार्ट ऑफ द सिलेबस, बट आई थिंक वी शुड, हमें पढ़ना चाहिए इसके बारे में, व्हाट इज द यूजर डिफाइंड फंक्शन, जैसे जसमीत ने रवनीत ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, सो इट्स गुड थिंग, इट्स नॉट ए डिफिकल्ट टॉपिक, और मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। एंड बाकी अगर आप चाहते हो तो आप कोई भी, जैसे ये मैंने अभी कंपाउंड इंटरेस्ट का प्रोग्राम किया, ऐसे हम सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं, और इसी प्रोग्राम को हम जो है वो यूजर डिफाइंड फंक्शन से भी कर सकते हैं, बट आई विल नॉट सॉल्व एवरी प्रोग्राम विद यूजर डिफाइंड, ठीक है, ये आप लोगों के लिए टास्क है, लेकिन अगर आप कभी पूछोगे तो एक आधा दिन और एक्सप्लेन कर लेंगे। हाँ जी चेतन, कल ना मैंने यूजर डिफाइंड फंक्शन का एक मतलब सिंटैक्स देखा था, उसमें उन्होंने मेन्यू फंक्शन बनाया था, मेन्यू क्रिएट किया था उन्होंने, तो वो मैंने ना इसको कंपाउंड इंटरेस्ट को सिंपल इंटरेस्ट को बनाने की कोशिश की थी थोड़ी सी, पर मेरा तो चलो चला नहीं, तो मैंने ये पूछना था उसका वर्किंग मैकेनिज्म, जिस दिन आप फ्री होंगे तो बता देना, जैसे आपने कहा मैं क्लास में एक दिन एक्सप्लेन करूंगा। देखो मैं आपको बता रहा हूँ, किसी दिन तो ये कभी डिस्कशन खत्म ही नहीं होगा, नोबडी नोज हम किस दिन की बात कर रहे हैं, यू कैन ट्राई इट आउट, आप कोई भी स्टूडेंट इसको ट्राई करो एंड यू कम आउट विद द कोड एंड आई विल रिस्पॉन्ड बैक इन ऑन द नेक्स्ट, ठीक है। तो ये ऑनलाइन बेटा आप ट्राई करके देखो, आप ट्राई करके देखो एंड नेक्स्ट क्लास कल की क्लास में डिस्कस कर लेंगे, नॉट इश्यू, ठीक है। सो थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन, थैंक्स एवरीवन।